दोस्तों रेलवे की तरफ से अभी एक ऑफिशियल नोटिस आया है जो कि रेलवे के सारे बोर्ड के साइट पर उपलब्ध है। अब इस नोटिस में क्या क्या है मैं सारी चीज़ों को यहाँ पर आपको बता देता हूँ। इस नोटिस में रेलवे ने बताया कि आपको एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड किया जाएगा, निगेटिव मार्किंग कब से होगी और भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें इन्होंने कही है कि सेक्शन वाइज मार्क्स यानी कि किस तरह से आपका क्या क्या होने वाला है। चलिए हम उन सभी चीज़ों को यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले बात तो आपको एक सिलसिलेवार ढंग से मैं बताऊंगा, आपको पेशेंस रखना होगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। डेट ऑफ एग्जाम तो आपको पता है 17/9/2018 से स्टार्ट होगा, 40 दिन तक एग्जाम चलेगा। देखना है आपका एग्जाम कब आता है और आपका एग्जाम डेट ऑफ बर्थ सॉरी आपका डेट ऑफ एग्जाम कब पता चलेगा, ये पता चलेगा 9/9/2018 को, जब रेलवे की साइट पर आपके एग्जाम की सिटी, एग्जाम का डेट और एग्जाम का शिफ्ट दिया जाएगा। यानी कि आपको 9 तारीख तक इंतजार करना पड़ेगा इस चीज़ के लिए, लेकिन तैयारी अभी से आपको कंटिन्यू रखनी है। इसके बाद कॉल लेटर यानी कि एडमिट कार्ड कब से आएगा। एडमिट कार्ड आएगा आपके एग्जाम के 4 दिन पहले। मान लीजिए आपका एग्जाम 17 सितंबर को है तो आपका एडमिट कार्ड आएगा 17 सितंबर से 4 दिन पहले, यानी कि 13 सितंबर को आपको एडमिट कार्ड आ जाएगा। लेकिन इसका आपका किस सिटी में एग्जाम है ये 9 तारीख को ही पता चलेगा, ताकि आप आने जाने का जो भी अगर आपका सेंटर दूर गया है तो इसके लिए अच्छे से तैयारी कर लीजिए, आपको अच्छा चांस मिल जाएगा। इसको इन्होंने ड्यूरेशन ऑफ एग्जाम 90 मिनट का इन्होंने ड्यूरेशन रखा है, यानी कि 90 मिनट आपको मिलेगा। एसएससी के एग्जाम्स में जो टियर 1 होता है 100 क्वेश्चन का, एसएससी सीजीएल सीएचएसएल के बारे में बात करें तो 60 मिनट मिलता है, लेकिन यहाँ पर आपको 90 मिनट टाइम दिया जाएगा और 120 मिनट यानी कि 30 मिनट एक्स्ट्रा पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए, ताकि वो ज़्यादा उन्हें परेशानी ना हो। नंबर ऑफ क्वेश्चन तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके अलावा सेक्शन ऑफ किस सेक्शन से कितने मार्क्स पूछे जाएंगे ये भी आपको बता दिया गया है एक अलग वीडियो के थ्रू, और उसका लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल करवा दूंगा, ताकि आप वहाँ से सारी चीज़ें देख लें। टाइप ऑफ क्वेश्चन एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एमसीक्यू क्वेश्चन का मतलब हुआ आपको एक क्वेश्चन दिया जाएगा, उसके 4 ऑप्शन होंगे और उन 4 ऑप्शन में से किसी एक कोई एक सही होगा, आप उस पर टिक लगाना है, यानी कि कंप्यूटर पर टिक लगा करके नेक्स्ट करना है। निगेटिव मार्किंग ये बहुत ही ज़्यादा जरूरी है कि आपकी निगेटिव मार्किंग क्या रहने वाली है। निगेटिव मार्किंग रहने वाली है 1/3 ऑफ एवरी इनकरेक्ट आंसर, यानी कि अगर आप कोई क्वेश्चन गलत करते हैं तो उसका 1/3 नंबर काट लिया जाएगा। एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको बताता हूँ कि अगर आपने 3 क्वेश्चन बनाए, उन 3 क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन गलत हो गए, तो एक क्वेश्चन गलत हो गया, बाकी 2 सही हो गए, तो इसमें आपको कितना मार्क्स मिलेगा। एक सही होगा तो 1 नंबर मिलेगा, दूसरा सही होगा तो 2 नंबर मिलेगा, और जब आप तीसरा सही कर लेंगे तीसरा आप अगर गलत कर लेंगे तो आपको 1/3 मार्क्स काट लिया जाएगा। यानी कि आपको जो टोटल मार्क्स मिलेंगे 2 + 2 - 1/3, यानी कि अगर आप 3 क्वेश्चन सोल्व करते हैं, एक भी अगर गलत हो जाता है आपका, तो आपके मार्क्स घट करके 1.66 मार्क्स ही आपको मिलेंगे, करीब करीब 1.5 नंबर ही आपको मिल पाएगा। इसके बाद हम एक चीज़ और यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। हाँ, इन्होंने एक चीज़ कहा है कि जब भी आप एग्ज़ाम देने जाएं तो आपको फोटो कॉपी ऑफ आईडी विल नॉट अलाउड, यानी कि बहुत सारे लोग जो होते हैं वो आपको आधार कार्ड वहाँ पर एग्ज़ाम सेंटर पर मांगा जाता है, आप अपने कोई आईडी प्रूफ दिखाइए, तो आपको ओरिजिनल प्रूफ दिखाना है, जो भी आधार कार्ड या फिर ड्राइविंग लाइसेंस जो भी ये लोग मांगते हैं वहाँ पर ओरिजिनल कार्ड दिखाना है, आपको फ़ोटो कॉपी नहीं दिखाना है। फ़ोटो कॉपी आप ले जा सकते हैं, लेकिन आपको वहाँ पर ओरिजिनल ले जाना बहुत ही ज़रूरी है। आई थिंक मैंने आपको सारी बातें बता दी है। चलिए एक बार और मैं आपको बताता हूँ, रिकैप कर लेता हूँ। एग्जाम ऑफ डेट है आपका 17/9 से, फिर एक्टिवेशन ऑफ मॉक लिंक है वो 10/9 से, आपका एग्ज़ाम का सिटी, डेट, शिफ्ट ये सब पता चल जाएगा 9/9 को। इसके अलावा आप डाउनलोड कर सकते हैं एग्जाम के 4 दिन पहले। 90 मिनट का टाइम होगा, 100 क्वेश्चन होंगे, और जो किस सेक्शन वाइज का वो मैं आपको पहले बता चुका हूँ पहले के वीडियोज़ में। टाइप ऑफ क्वेश्चन की बात करें तो एमसीक्यू क्वेश्चन होंगे। निगेटिव मार्किंग 1/3 होगा, यानी कि अगर आप 4 क्वेश्चन सही करते हैं और 1 क्वेश्चन गलत करते हैं, तो इस तरह से आप समझ लीजिए। एसएससी में क्या होता था 1/4 होता था, लेकिन यहाँ पर 1/3, यानी कि आप कोशिश कीजिए गलत आंसर को टिक न करने की, और आपको ओरिजिनल आईडी ले जाना है। ये सारी चीज़ें मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी अवेलेबल करवा दूंगा। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। टेक केयर एंड बाय।